पत्नी तीनों दोस्त को मुर्गा बनाती है और बोलती है कि एक एक करके तीनों मुर्गे की आवाज निकालो। कि तभी पत्नी को अचानक पेट में कुछ होने लगता है। कि तभी पति भागकर आता है और अपनी पत्नी को देखता है। फिर उसका दोस्त बोलता है कि तुम्हारी पत्नी को ठीक करने का एक ही इलाज है, हम तीनों को मिलकर इसे हंसाना होगा। और फिर पत्नी तीनों को डांस करते देख हंसने लगती है और तीनों दोस्त वहाँ से भाग जाते हैं और भागकर अपनी पार्टी की तैयारी करना शुरू कर देते हैं। पार्टी की तैयारी होने के बाद खाना निकाल कर टेबल पर रख देते हैं और इस बार तीनों के साथ वह पत्नी भी रहती है। तीनों के साथ एंजॉय करके पत्नी भी आज बहुत खुश हो जाती है।